अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। आज के महफिल का पहला शेर आप लोग के पेश की खिदमत करने जा रहा हूँ। वो कहती है दिन को रात तो मैं रात लिखता हूँ। वो कहती है दिन को रात तो मैं रात लिखता हूँ। सिर्फ एक चेहरा नहीं है वो, उसे मैं अपनी हयात लिखता हूँ। वो कहती है दिन को रात तो रात लिखता हूँ। सिर्फ एक चेहरा नहीं है वो, उसे मैं अपनी हयात लिखता हूँ। और शेर मुलाजा फरमाइएगा कि इल्म नहीं मुझे काफिया रदीफ मतला का, इल्म नहीं मुझे काफिया रदीफ मतला का, आशिक हूँ मैं आंखें बंद करके ख्यालात लिखता हूँ। और एक बहुत प्यारा सा नज़्म आप लोग के पेश खिदमत करने जा रहा हूँ, जिसमें मैंने उस तमाम प्रेमी प्रेमिकाओं के भावनाओं को समेटने का एक असफल प्रयास किया है, जिससे वो कर वो गुजरता है। वो वजह जिससे शायद जैसे शादी ब्याह नहीं हो पाता है जात वात की वजह से, उसको मैं समेटने का सफल प्रयास किया। सुनिएगा आप लोग कि तूने अपनी ज़िंदगी को जंजाल बना रखा है, ऐ दोस्त ये तूने क्या हाल बना रखा। रोता क्यों है, सब अच्छा होगा तुम्हारे साथ हम सब है। एक बार तो बता यार तुम्हारे परेशानी का क्या सबब है। तू फोन में क्या निहार रहा है, किस राज को तू अपने अंदर मार रहा है। तुम्हारे दिए गए घड़ी का हाथ छूट गया क्या, बोल न किसी का साथ छूट गया क्या। बहुत देर के चुप्पी के बाद मैंने अपने मायूस चेहरे के राज को खोला। दिल पे पत्थर रखकर उनसे बोला, अब तू मेरी तकलीफों के लकड़ियों को चुनता जा। जानना चाहता है ना तू मेरे बारे में, तो ले मेरी कहानी को सुनता जा। बहुत दिनों से बात नहीं हुई, महीनों से मुलाकात नहीं हुई। उसकी आवाज़ को सुनकर होता मेरा सुबह और शाम था। मैं बहुत परेशान था, उसके बिना मैं एक एक पल मर रहा था। तरह तरह की ख्यालातें मेरे दिमाग में घर कर रहा था। वो कहाँ है, किस हाल में है, मैं इस बात से भी बेखबर था। पता नहीं मेरे किस गुनाहों का इतना बड़ा असर था। उनसे मुलाकात की हर कोशिश से असफल होने के बाद करके इंतजार आज भर मैं मर जाना चाहता था कल होने के बाद। पर एक दिन वो मेरे सारे जख्मों को सिलने आई। सारी तकलीफें शिकायतें खाक हो गई मेरी जब वो मिलने आई। देखकर चेहरा उसका मेरा दिल जी भर के झूम लिया। पाकर उसे अपने बाहों में मैंने उसके माथे को चूम लिया। लगा ऐसे वो मेरे गिले नैन को नूर करने आई है, मेरे सारे बेचैनियों को दूर करने आई है। पर ये मेरा महज एक वहम था। उसके माथे पे शिकन था, उसके आंखों को पढ़ने में माहिर हूं मैं, उस आंखों में इस बार गम था। पाकर उसे इस अवस्था में मैंने अपने आप को उनसे दूर खींच लिया। कहीं इसका जिम्मेवार मैं तो नहीं, इस भय से मैंने इतनी आंखें भींच लिया। फिर मैंने कुछ सोचा, फिर मैंने पूछा, तुम्हारे आंखों में क्यों नमी है, बोलना मेरे प्यार में क्या कोई कमी है। तुम बोलो तो तुम्हारी सारी ख्वाहिशों को तुम्हारे पल्लू में झाड़ दूंगा। अगर इस आंसू के पीछे निकला मैं तो तुम्हारी कसम मैं खुद को मार दूंगा। करके नजरअंदाज वो मेरे सारे सवालों को मेरे गोद में सोती रही। मुलाकात के 4 घंटे बीत गए हैं पर वो अब तक रोती रही। मुलाकात के 4 घंटे बीत गए हैं पर वो अब तक रोती रही। उसके चेहरे को देखकर ही तो मैं जी रहा था। चूम के उसकी आंखों को मैं आंसुओं को पी रहा था। फिर बहुत सारे ख्यालों के बाद, मान लो कि सालों के बाद, वो अपनी खामोशी को तोड़कर बोली, मेरे होठों को अपने होठ से जोड़कर बोली, जानना चाहते हो ना तुम मेरे बहती हुई आंखों का राज, तो करो खुद को मजबूत और सुनो अगर सुन सकते हो आज। सुनो अगर तुम अपनी मोहब्बत को सबके सामने कर इनकार सकते हो तो सुनो। अगर तुम अपनी मोहब्बत को सबके सामने इनकार कर सकते हो। सुनो अगर तुम मेरे सिवा किसी गैर को सवार सकते हो। सुनो अगर तुम मेरे बिना खुद को मार सकते हो तो सुनो, मेरी शादी हो रही है। सुनो मेरी शादी हो रही है, मतलब कि बर्बादी हो रही है। जो था यहीं तक था। अब हमें हमारी मोहब्बत को हमेशा हमेशा के लिए किसी गहरी राज की तरह सीने के एक कोने में दफनाना होगा। पापा तय किए मेरे लिए रिश्ता, लड़का आंखों का डॉक्टर है, न चाहकर भी मुझे उसे अपनाना होगा। अपना के किसी गैर को मैं बिन फंदे के फांसी पे झूल जाऊंगी। मुमकिन तो नहीं पर मगर मैं सबों को बोलूंगी कि मैं तुमको भूल जाऊंगी। तुम भी बीते कल बेपनाह यादें बेशुमार प्यार को महज अब अधूरी मोहब्बत की कब्र करना। मिल जाएगी तुम्हें मुझसे भी बेहतर, बस थोड़ा सा सब्र करना। क्योंकि हमारा मेल इस जन्म में मुमकिन ही नहीं, कुछ ऐसी हालात है। कुछ ऐसी हालात है। हमें क्या पता था मोहब्बत को मुकम्मल करने के लिए देखना पड़ता मजहब और जात है। तकलीफ से लबरेज भरी एक और बात है, ये हमारी आज की मुलाकात नहीं, ये हमारी आखिरी मुलाकात होगी। छुड़ाना पड़ेगा तुम्हें आदत मुझसे बात करके सोने और जागने के रिवाज का। अब कहाँ कभी बात हो पाएगी। तुम भी एक अच्छा सा वक्त देखकर अपनी नई कहानी को फिर से पिरो लेना। और हाँ, सताने लगे मेरी यादें बेइंतहा तो जी भर के रो लेना। मैं इस बार नहीं रोकूंगी बल्कि मैं भी जी भर के रो लूंगी। जा तो रही हूँ पर जाते जाते एक आखिरी सवाल का जवाब दो ना,
जब मैं वहाँ मंडप में किसी गैर के साथ बैठी रहूंगी, जब मैं किसी की ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा हो जाऊंगी, जब मैं तुम्हारी ज़िंदगी में मैजिक किस्सा हो जाऊंगी, तब तुम्हारा और मेरा क्या हाल होगा। संभाल लेंगे ना खुद को, ये मर जाने का ख्याल होगा। खुद के होने पे अफसोस होने लगा, सुनकर इतना मैं बेहोश होने लगा। तन सुन मन में चल रहा भूचाल था, बुरा मेरा हाल था, कैसे छोड़ सकता था मैं उसको, ये मेरी जिंदगी का सवाल था। मैं तो रो भी नहीं सकता था उसके सामने, उसे मेरे गीले नैन नागवार था। इतनी शिद्दत भरी परी थी हमारे इश्क में, फिर भी नहीं मिलने वाला मुझे मेरा प्यार था। सोचकर ही इतना मेरा दिल बिखर गया टूट कर, फिर भी मैंने खुद को मजबूत कर, मैंने अपनी चाहत को किसी गैर के लिए अर्पित कर बोला, मैंने पूरी जिंदगी उनकी यादों को समर्पित कर बोला, हो के इश्क में बर्बाद मेरी रूह तरफ रही होगी, तुम लिबास दुल्हन में दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की लग रही होगी। किसी महल सा तुम्हारे घर को सजाया जाएगा, जो हो तुम्हें पसंद उस गाने को लूप पे बजाया जाएगा, पहना के जबरदस्ती लाल जोरे को मेरी मोहब्बत को बेइज्जत करके हराया जाएगा। तुम्हारा घर जैसे खुशियों का महल होगा, बच्चे बूढ़े सब जश्न में डूबे होंगे, खूब चहल पहल होगा। तुम्हारे बाप के सर से हटने वाली होगी सबसे बड़ी जिम्मेदारी, उनके सारे बातों का अमल होगा। हल्दी लगाई जाएगी तुम्हें किसी के नाम का, नई मोहब्बत का रंग चढ़ते ही तुम्हारे जिस्म पे पीलापन आ जाएगा। जो लड़की कभी बेबाक बेझिझक होकर बोला करती थी बातें अपनी, अचानक से उसके चेहरे पे शर्मीलापन आ जाएगा। तुम्हारे रजामंदी के पीछे तुम्हारे माँ बाप के दिए कस्में होंगे, सजाई जाएगी तुम्हारे हथेली को भी जब मेहंदी के रस्में होंगे, एक नाम को उस मेहंदी में छिपाया जाएगा, करके जलील मुझे वहां से भी निकाला जाएगा। होगी संगीत भी और भी बहुत सारा रीत होगा, सबों के जुबा पे सिर्फ तुम्हारे लिए ही गीत होगा। असमंजस में परी होगी तुम भी ये सोचकर, न जाने कैसा मेरा होने वाला मीत होगा। उधर वो मन चला भी अपनी ख्वाहिशों की चादर को बिंडा होगा, शादी में कितने दिन बचे होकर बेसब्र उंगलियों पे गिंडा होगा। खुद के सपने को सजाने में होकर मसरूफ, वो अनजाने में किसी की जिंदगी को छिंडा होगा। शादी के दिन की सोच कर ही तुम्हारे दिल की धड़कनें तेज हो जाएगी, तुमसे पहले तुम्हारे बाप का पहला बोझ दहेज जाएगी। इन गुजरते हुए दिनों के साथ तुम्हारे माँ बाप का बसता हुआ इज्जत और साख होगा। वो अलग बात है, इसकी कीमत एक मोटरसाइकिल और 5 लाख होगा। कहीं नाच गाने की महफिल जमी होगी, कहीं बच्चे आपस में एक मिठाई के लिए झड़प रहा होगा। तुमसे दूर हो चुका एक लड़का ठीक उसी वक्त मरने की आस में तरप रहा होगा। हर क्षण बदलती हुई दृश्य देखकर अंदर से मन भयभीत हो जाएगा तुम्हारा, तुम कांप जाओगी, न चाहकर भी तुम्हें मुस्कुराना पड़ेगा। तुम अपनी बेबस मुस्कुराहट तले सारी बेचैनियों को झांप जाओगी। नई जिंदगी के दहलीज पे खड़ी होगी तुम, तुम्हारे होने वाले की तरफ से तुम्हारे लिए ताउम्र खुशियों की सौगात होगी। देखकर तुम्हें जल जाएगी सारी लड़कियां, हर तरफ सिर्फ तुम्हारी खूबसूरती की बात होगी। फट जाएगा कलेजा इस आसमां का भी मेरी तरफ आकर, तुम्हें लिबास दुल्हन में उस दिन बेहिसाब बरसात होगी। नींद से बेजार रहोगी तुम, बेचैनी से भरी रात होगी। धड़कने दिल की एक दफा फिर से तेज हो जाएगी जब चौखट पे खरी बारात होगी। हमारे अटूट मोहब्बत की जमानत हमेशा के लिए हो जाएगी जब, तुम चाह कर भी मुझे याद न कर पाओगी। उस वक्त बंदी से बढ़ जाएगी, चारों तरफ से घेरे होंगे। तुम खुद को भी कहीं खो चुकी होगी जब 7 फेरे होंगे। पाकर तुम्हें वो खुशनसीब जी रहा होगा अपने सपनों वाली जिंदगी। मेरे सीने में चुभता तेरी हर यादों का खंजर होगा। छोड़कर तुम्हें सभी के चेहरे पे खुशियां होगी, ऐसा भयावह तुम्हारे शादी का मंजर होगा। कुछ दिन तुम्हारी तकलीफ में गुजरेगी, फिर धीरे धीरे जिंदगी की पहली ऐसी सुलझेगी। देखते देखते तुम खुशियों का पर्याय हो जाओगी। तुम्हारा नया इश्क जफर होगा, तन्हा तो मैं रह जाऊंगा जिंदगी भर के लिए। तुम्हारे पास तो रोने के लिए भी नया गंदा नया हम सफर होगा। कोई पा लेता है अपने इश्क को तो कोई बदनाम कर जाता है। वक्त एक ऐसी दवाई है जिससे गहरा से गहरा जख्म भर जाता है। बस इसी वक्त के दवाई के सहारे आहिस्ता आहिस्ता ही सही तुम अपने नए दुनिया में घुल जाओगी। मेरी मोहब्बत तो बहुत छोटी सी चीज है, मुमकिन है तुम गुजरते वक्त के साथ मुझे भी भूल जाओगी। वो इश्क था या नादानी थी, बस मेरी इतनी सी कहानी थी। बिन उसके मैं रोज खुद को कहीं खो रहा हूँ, आंखें नम है मेरी मैं इसीलिए रो रहा हूँ। आजकल उसको भुलाने का हर संभव प्रयत्न करता हूँ। दोस्त मैं अपनी कहानी यही खत्म करता हूँ। बहुत बहुत थैंक यू।